नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम फतेहाबाद ट्रैक्टर मंडी में आए। यहाँ पे आपको नए से नए 5 ट्रैक्टर में जाएँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। और का प्राइस कोई फिक्स नहीं है, आप यहाँ पे कम करवा सकते हैं। जैसे कि मैं बात करूँ, ये स्वराज 6 तो 855 लेकिन 980 लिख रखा है JCB 1990 मॉडल 2,45,000 रुपये इसका प्राइस है। फार्म ट्रैक 45 2005 मॉडल 2,45,000 प्राइस। सोनालिका DI 35 2015 मॉडल 4 लाख रुपये। फार्म ट्रैक 60 कोई प्राइस नहीं। फार्म ट्रैक 45 2015 मॉडल 4,65,000 रुपये। इंडो फार्म 30 65 2015 मॉडल 4 लाख रुपये लिख रखा है। 4 या 5 लाख रुपये इसका प्राइस है। इसका कोई फिक्स नहीं बताया उन्होंने। आइसर 333 कोई प्राइस नहीं। HMT 6522 2013 मॉडल 3,55,000 रुपये। अर्जुन 555 2013 मॉडल 4 लाख रुपये। SC 550 2012 मॉडल 2,85,000 रुपये। सोनालिका DI 745 15 मॉडल 4,35,000 रुपये। सोनालिका DI 740 2002 मॉडल 1,70,000 रुपये। सोनालिका DI 60 2007 मॉडल 3 लाख रुपये। एस्कोट 325 1997 मॉडल 95,000 रुपये प्राइस। और 3600 कोई प्राइस नहीं। एस्कोट 335 कोई प्राइस नहीं भाई इसका भी। जॉन डियर 5204 2011 मॉडल 4,35,000 रुपये। जॉन डियर 5310 2019 मॉडल है 7,50,000 रुपये। 2019 मॉडल भाई ये। अच्छा, ये सेमी ड्यूट फायर 2013 मॉडल 3,35,000 रुपये। अर्जुन 555 2014 मॉडल 4,70,000 रुपये। स्टैंडर्ड 345 2004 मॉडल 1,75,000 रुपये। अगर आप वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, बताना।